क्या आप बार बार जम्हाई लेने से परेशान हैं? तो जान लीजिए 7 आसान और असरदार उपाय। पहला, रोज पर्याप्त नींद लीजिए। दूसरा, दिन भर पानी पीते रहिए, बॉडी को हाइड्रेट रखें। तीसरा, ताजी हवा में 5 मिनट गहरी सांस लें। चौथा, हल्की एक्सरसाइज या स्ट्रेचिंग करें। पांचवा, बार बार मोबाइल या स्क्रीन टाइम कम करें। छठा, हेल्दी स्नैक्स खाएं, ओवरईटिंग से बचें। सातवां, तनाव कम करने के लिए रिलैक्सेशन टेक्निक अपनाएं। अगर आप इन छोटे छोटे उपायों को अपनाते हैं तो जम्हाई लेने की आदत काफी हद तक कम हो जाएगी। हेल्दी रहें, एनर्जेटिक रहें।